डिजिटल महाराष्ट्र न्यूज चॅनलला लाईक शेअर आणि सबस्क्राईब करा आणि मिळवा आपल्या परिसरातील ताज्या घडामोडी आणि महत्त्वाच्या अपडेट्स आज उल्लासनगर फाइनल क्रमांक सात और आठ में हमारे उल्लासनगर की कमिश्नर मनीषा एडिशनल कमिश्नर जमीन लंगेकर साहब और आरोग्य विभाग के कमिश्नर डॉक्टर घवस इन लोगों के आदेशानुसार आज पैनल क्रमांक सात में मालगी चौक से लेकर के चंद्रशेखर स्कूल चंद्रशेखर स्कूल से शास्त्री नगर धोबी घाट चौक वहां से फिर पंजाबी कॉलोनी चौक से गुरुद्वारे तक की इस स्वच्छता अभियान की मुहिम रखी गई है इस मुहिम के अंतर्गत सभी रोड पर किसी भी प्रकार की डेबरी या कचरे नहीं दिखना चाहिए इस तरह की सफाई अभियान है तथा फुहारा की गाड़ी ताकि धूल जो उड़ती है उसके लिए, इस के साथ फुहारा की गाड़ी भी लगाई गई है यह अभियान हमारे महानगर पालिका की आयुक्त का यह निर्देश है और एडिशनल कमिश्नर और स्वच्छता कमिश्नर जो है सबके आदेशा एवं मार्गदर्शन के अनुसार हमारे यहाँ के स्वच्छता निरीक्षक दीपक उज्जैनवाल और मुकादम राजेश और सभी सफाई विभाग की टीम पैनल क्रमांक सात और आठ की जितने सफाई की टीम है सबके संयुक्त आज की मुहिम रखी गई है और इस तरह से हमारे उल्लास नगर में हर पैनलों में मुहिम चालू है तो इसलिए हम अपने मानव सेवा मंडल एवं हमारे पैनल के मांग सात की जनता की तरफ से यह और डॉक्टर घावस एडिशनल कमिश्नर आयुक्त आरोग्य विभाग सबको हम आभार व्यक्त करते हैं और उनको धन्यवाद देते हैं कि इस तरह से हमारे पैनल को स्वच्छ एवं साफ सुथरा रखने में उन्होंने इस तरह का पूरे शहर में आह्वान किया है और एक मोदी जी का हमारा जो सपना है स्वच्छ भारत स्वच्छ भारत और विकसित भारत का एक उद्देश्य जो है ये शुरू होता है और कुछ ही दिनों में हमारा पूरा शहर पूरे हम जानते हैं कि भारत वर्ष में, में मेरा शहर स्वच्छता में एक नंबर पर जाएगा ऐसा मेरा विश्वास है और सभी जो स्वच्छता कर्मचारी उनको भी मैं आभार व्यक्त करता हूँ उनको भी धन्यवाद देता हूँ कि सुबह सात बजे से लेकर के और दिन भर वो सफाई में बिजी रहते हैं और उस तरह से सफाई अभियान को सफल बनाते हैं इसके साथ ही हम अपने विराम बारी को विराम देते हैं जय हिंद जय महाराष्ट्र जय भारत